हेलो। अभी भी बारी पे आया हूँ। देख लीजिए यहाँ पर में बीन्स बारी में लकड़ा देखने के लिए आया हूँ। पूरा बाहर इसमें ना जाके दूसरे जगह पे जा रहे हैं। इसे देखिए यहाँ पर, इसको संभाल के इसमें लगाना पड़ेगा ना, इसलिए ऐसा करना पड़ेगा। इधर देख लीजिए, इस पे देना पड़ेगा। ऐसा करके अपने आप जा जाएगा, ऐसा करना पड़ेगा। ये देखने के लिए आया हूँ। ऐसा ही नज़ारा